जब उम्र ढल जाएगी ना, तब समझ में आएगा कि जिंदगी थी, जीनी थी, रह गई। यार पैसे कमाओ, खूब कमाओ, कौन मना कर रहा, पर उन्हें कमाते हुए खुद को भूल जाओ, यार ये तो सही नहीं हो रहा। तो जरा खुद पे भी इन्वेस्ट करो और जरा खुद पे भी खर्च करो।
लांसडाउन पीछे नहीं था। हमने पीछे तो नहीं मुड़ना था, यहीं पे मैप सही कर रहा है। लांसडाउन क्या कर रहे हैं? क्या कह रहे थे? पूछ रहे थे लांसडाउन जा रहे हो, पता नहीं क्या करके आए थे, मेरे पीछे बैठ गया थे। माता मंदिर मोड़ पे और गड़ी खड़ी आगे खड़ी चलाई। फाइटर रहते बंद हो जाते हैं, घूमने का तो दुबुक करके एक कान बोलता है, फिर दुबुक करके दूसरा कान बोलता है, जैसे हो रहे मेरे काम फाइटर से आगे।
प्यारे लगे अब तो। जितना संभावित क्षेत्र है